हे गाइस, मेरा वे नवीन आप देख रहे नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे OnePlus 13s के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू सॉल्व साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड इशू है, जैसे कि आपको गाइस किसी भी चीज़ का साउंड शो नहीं कर रहा है, आपके फ़ोन में आपको साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो गाइस आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा, डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स एंड साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे जाइएगा। तो यहाँ पे आप वाइब्रेट ऑन रिंग के ऑप्शन को ऑन कर दीजिएगा। तो इससे होगा क्या कि आपको जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह प्राप्त होगा तो आपके फ़ोन में रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। एंड यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। एंड यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशंस वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा, फुल कर दीजिएगा। एंड यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में रिंगटोन से नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। तो कैसे आप स्टेप से जैसे सेटिंग्स करेंगे तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी। तो कैसे बता चुका हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।